अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि तमाम व्यूअर खैरियत से होंगे। आज नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। आप देख सकते हैं कि एक बहुत खूबसूरत बर्ड जो कि वीडियो में आप देख सकते हैं, मैं ज़ूम भी करता हूँ। और ये देखिए आप, रिंग नेक का ये बर्ड है जी, और इसका नाम है क्रीम हेड क्रीमटेल। मैंने न्यू परचेज़ किया है और मैंने सबसे पहले अपने व्यूवर्स को दिखाता हूँ कोई भी नया बर्ड। तो इंशाल्लाह ये ब्रीड के लिए मैंने लगाया हुआ है। तो आपने ज़रूर दुआ करनी है कि अच्छी ब्रीड आए, और जिस तरह इसकी ब्रीड आएगी वो भी वीडियो आपसे ज़रूर शेयर करूँगा। और आपने दुआ करनी है मेरे लिए, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करते हैं अगर वीडियो अच्छी लगी है और बर्ड भी अच्छा लगा है। तो ये आपकी तरफ से मेरे लिए ऑनर की बात होगी और इस मेरी हौसला अफजाई होगी। वीडियो को देखने का बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।